दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं अनबॉक्स एंड साथ ही रिव्यू करने वाला हूँ एक इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट जो हमारे हर वक्त कुछ ना कुछ काम में आ जाता है। तो दोस्तों, टाइटल देखकर आप समझ गए होंगे मैं कौन से प्रोडक्ट के बारे में बात कर रहा हूँ। जी हाँ दोस्तों, मैं एक ड्रिल मशीन के बारे में बात कर रहा हूँ जो हमारे कुछ ना कुछ काम में ज़रूरत पड़ ही जाते हैं। जैसे कि आप अपना डाई प्रोजेक्ट बना रहे हो या घर की कोई भी काम, जैसे घर की वॉल पर फोटो फ्रेम लगाना है तो ड्रिल की ज़रूरत होगा। इस तरह और भी बहुत सारे काम इस मशीन के द्वारा कर सकते हैं। अभी जो हमारे पास ड्रिल मशीन है वो ब्लैक प्लस डेकर का HD555 KF50 मॉडल का है, जो हैमर टाइप ड्रिल है एंड इसके साथ किट भी अवेलेबल है एंड इसको अमेजोन से मंगाया है और ये प्रोडक्ट 2700 रुपीज़ के अंदर मिल जाएगा। और आप अगर इसको विदाउट किट लेंगे तो 2000 के अंदर मिल जाएगा। तो चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं इसके अंदर हमें क्या क्या मिलते हैं। हेलो दोस्तों, मैं हूं जॉली और आप सबका स्वागत है जॉली का टेक यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से उसे सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ इस घंटे को भी दबा दीजिए ताकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूंगा तो सबसे पहले तुरंत आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो बॉक्स को ओपन करने के बाद इस तरह कुछ यूजर मैनुअल और वारंटी कार्ड मिलता है। और ये है मेन यूनिट। तो मशीन काफी हैवी है एंड प्रीमियम लगता है। तो इस स्विच का काम है, आप अगर कोई मशीनरी काम कर रहे हैं, मतलब कंक्रीट या ब्रिक पर काम कर रहे हैं, तो स्विच को टी पर सेट कर दीजिए, नहीं तो जैसे डिफॉल्ट है वैसे रहने दे। और ये स्विच के मदद से मोटर को उल्टा या सीधा घुमा सकते हो, मतलब क्लॉकवाइज या फिर एंटी क्लॉकवाइज कर सकते हो। और ये मेन स्विच है, आपको ये 3 स्टेप पर मिलता है, लो, मीडियम और हाई। और ये स्विच का काम है स्पीड को लॉक करना। और यहाँ पर प्रोडक्ट का स्पेसिफिकेशन दिया है।
और ये है ड्रिल का डायामीटर। और ये है इसका चक जो बीट्स को टाइट करते हैं। और यहाँ है इसका हैंडल जो काफी प्रीमियम लगता है। और इस तरह फिट होता है। और ये मेजर स्केल है, तो यहाँ से फिट होता है मेजर स्केल। तो बीट्स को इस तरह लगाकर सेट कर लीजिए और चक से टाइट कर दीजिए। तो आपको इस तरह 16 एम्पियर का एक मेल सॉकेट मिलता है। तो चलिए एक बार स्टार्ट करते हैं और देखते हैं मोटर स्पिन होता है या नहीं। तो ये है स्लॉटेड स्क्रूड्राइवर बिट्स। तो इससे लगाकर आप कोई भी स्क्रू को टाइट या लूज कर सकते हो। और ये है प्लास्टिक एंकर एंड स्क्रूज। और ये है मेटल ड्रिल बिट्स। और दोस्तों ये सिल्वर कलर की जो बिट्स है वो मशीनरी ड्रिल बिट्स है। और जो छोटा स्क्रूड्राइवर बिट्स है वो फिलिप्स स्क्रूड्राइवर बिट्स है। तो दोस्तों प्रोडक्ट तो काफी प्रीमियम लगा, और इसका अल्टरनेटिव या फिर कंपिटिटर का बारे में बात करूं तो बोश का GSB 500 RE या GSB 10 RE के साथ कंपेयर कर सकते हो। तो तीनों ड्रिल मशीन हैमर टाइप ड्रिल मशीन है एंड काफी बढ़िया मशीन है। एंड बोश का दोनों प्रोडक्ट 500 वाट का है और मैक्सिमम ड्रिलिंग डायमीटर जो है वो 10 mm का है। और ब्लैक प्लस डेकर का ये प्रोडक्ट 550 वाट का है और इसका मैक्सिमम ड्रिलिंग डायमीटर है 13 mm का। तो दोस्तों तीनों प्रोडक्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर मिल जाएगा, आप चेक कर लीजिए और भी जानकारी के लिए। तो दोस्तों आज इतना ही, फिर मिलेंगे मेरे अगले वीडियो पर। और इस वीडियो को अगर अच्छा लगा तो लाइक करना, कमेंट करना और दोस्तों के साथ शेयर करना भी ना भूलिएगा।